तो एक पिछला नुस्खा मैंने बताया था, उसमें तंबाकू के पत्तों से दवा बनानी थी। तो लोगों ने फ़ोन किया कि साहब हमारे यहाँ तंबाकू का पत्ता हरा नहीं मिलता है, तो अब हम दवा कैसे बनाएं। चलिए मैं आपको दूसरा नुस्खा बता रहा हूँ। सांस के ताल्लुक़ से जो दमा होता है, दमा रोग, तो उसके लिए हम आपको दूसरा नुस्खा बताते हैं। चलिए दोस्तों, इस्तकबाल है आपका फिर एक बार मिस्टर हकीम आमीन चैनल पर। आज हम फिर आपको एक नुस्खा लेके आए हैं, वही सांस रोग का। लोगों ने कहा कि साहब अब हमारे यहाँ तो एक पिछला नुस्खा मैंने बताया था, उसमें तंबाकू के पत्तों से दवा बनानी थी। तो लोगों ने फ़ोन किया कि साहब हमारे यहाँ तंबाकू का पत्ता हरा नहीं मिलता है, तो अब हम दवा कैसे बनाएं। चलिए मैं आपको दूसरा नुस्खा बता रहा हूँ। सांस के ताल्लुक़ से जो दमा होता है, दमा रोग, तो उसके लिए हम आपको दूसरा नुस्खा बताते हैं। सांस रोग में मरीज़ बहुत बेचैन रहता है, उसका सांस अंदर नहीं जाता है, ऊपर को दम फूलता है और बहुत खांसी आती है, बहुत घुटता है। तो उसके ताल्लुक़ से आज फिर एक नुस्खा मैं बता रहा हूँ। मैंने अभी डाल दिया था एक नुस्खा, तो लोग शिकायत कर रहे हैं कि हकीम साहब हमारे यहाँ तो तंबाकू का पत्ता मिलता नहीं है, तो हम कैसे बनाएं। चलिए तो आज हम दूसरा नुस्खा बताते हैं इसके लिए, और इंशाल्लाह ये हर जगह मिल जाएगा और आप लोग बना भी लेंगे। नुस्खा ये है कि आपको सबसे पहले लेना है 100 ग्राम गेहूँ। 100 ग्राम गेहूँ ले लें और एक मिट्टी के इतना बड़ा कोई कुल्हड़ कुल्हिया जैसा हो, मिट्टी का बर्तन, कोरा नया होना चाहिए, पुराना नहीं, नया कोई ले लें इतना बड़ा। या जब कुछ ना मिले तो कुल्हड़ तो मिल ही जाएगा लस्सी वाला, उस पर जो है गेहूँ डाल दें। और गेहूँ डाल के जो जंगली कंडे होते हैं, उपले जंगली, जो जानवर जंगल में गोबर करते हैं, वो सूख जाता है पड़े पड़े, वो ले आएँ इतने बहुत से, और उसको कंडों में आग लगा के और उसके ऊपर वो कुल्हड़ या वो भड़िया चुकड़िया जिस पे आपने गेहूँ रखे हैं उसी पर रख के और उसको जलने दें। जब वो गेहूँ उसी में भस्म हो जाए, एकदम काले जल जाएं, बस उसको उतार लें और उतार के ठंडा होने दें। अब आपको करना ये है कि जब वो गेहूँ आपके जल के और उस कुल्हड़ में ठंडे हो जाएं, फिर उसी तरीके से 100 ग्राम हल्दी को लेना है। हल्दी को उसको तोड़ के छोटे छोटे टुकड़े कर दें और टुकड़े करके उसी कुल्हड़ में रख के फिर उसको भी उसी तरीके से जैसे गेहूँ आपने जलाए हैं, ऐसे ही वो जंगली कंडों की आग में उसको हल्दी को भी जला लें। और जब हल्दी भी जल जाए तब दोनों को निकाल के अब पीस के उसका पाउडर बना लें बेहतरीन, किसी कांच की शीशी में भर के रख लें। अब उसको करना यह है कि 5 ग्राम से शुरू करें खाना, पानी से 5 ग्राम वो पाउडर लें, और गुनगुना पानी रहे तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो यही ताज़े पानी से पाउडर 5 ग्राम मुंह में डालें और पानी पी लिया। और रोज़ इतना नहीं है कि मतलब दोनों वक्त खाएं, 3 वक्त खाएं, प्रतिदिन एक टाइम अपना बना लें कि हमको किस वक्त इसको यूज करना है, सुबह में या शाम में। 5 ग्राम खा लिया, पानी पी लिया, फिर दूसरे दिन उसको थोड़ा सा बढ़ा दें। कोई चीज़ ऐसी बना के रखें कि थोड़ा थोड़ा सा एक एक रत्ती बढ़ता जाए वो। तो आज मान लीजिए 5 ग्राम खाया तो 5.5 ग्राम कल खाया, परसों 6 ग्राम, 6.5 ग्राम, इस तरीके से बढ़ाते हुए चले जाएं। अब ये 21 दिन में इसका रिजल्ट आपको मिलेगा जाके, लेकिन ये दवा खानी पड़ेगी आपको 1 महीना 21 दिन। तो इस तरीके से जब 10 ग्राम तक आपकी मिकदार पहुंच जाए, 10 ग्राम तक आपका खुराक बन जाए, फिर ना बढ़ाएं। मतलब 5 ग्राम से शुरू करें, 5.5 ग्राम, 6 ग्राम, 6.5 ग्राम, ऐसे बढ़ाते बढ़ाते जब 10 ग्राम तक वो पाउडर आप लेने लगें, फिर मात्रा ना बढ़ाएं, फिर उसको वहीं पर रखें। 21 दिन में सांस रोग में बिल्कुल 100% आराम मिलेगा, लेकिन इसको 1 महीना 21 दिन खाना पड़ेगा ताकि ये बीमारी हमेशा के लिए चली जाए। और जो भाई इसको करेंगे तो मैं ये समझता हूँ कि वो मुझे दुआ ज़रूर देंगे, क्योंकि ये बहुत ही कारआमद नुस्खा हम बता रहे हैं सांस रोग के लिए। तो चलिए साहब, मेरे चैनल को अगर आप खुश होते हैं देख के, मेरे वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, वरना कोई ज़बरदस्ती नहीं है। अल्लाह हाफ़िज़।